वेलकम टू रेड ऑन वेब टीवी। आज मैं आपको साउंड डेमो दे रहा हूँ एडिफायर कंपनी के D12। उससे पहले मैं आपको इसके फंक्शन बताता हूँ। ये इसका बेस है और बेस इसकी ज़ीरो पे माइनस कर सकते हैं, प्लस कर सकते हैं। ट्रेबल इसकी आप ज़ीरो पे रख के माइनस कर सकते हैं, प्लस कर सकते हैं। सेकंड, ये इसका मास्टर वॉल्यूम है और यही इसका इनपुट है। ठीक है जी, अब हम आपको इसका साउंड डेमो देते हैं। साउंड डेमो जो हम दे रहे हैं वो NCS यूट्यूब चैनल है जो कॉपीराइट फ्री है, उससे हमने ट्रैक उठाया सबअर्बन। साउंड डेमो के बाद मैं आपको साउंड का रिव्यू भी दूंगा थोड़ा सा। Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. ओके जी, साउंड हमारा कंप्लीट हो गया और साउंड का इसमें जो वॉइस जो है वो बहुत ज़्यादा क्लियर है और डिस्टॉर्शन जो है वो कंट्रोल है इसमें। बेस एवरेज दे रहा है, बहुत अच्छी बेस। मकसद है कि हैवी बेस नहीं बना रहा, लेकिन बेस अच्छी दे रहा है। रूम के हिसाब से आपको LED वगैरह पे आप लगाएं या म्यूज़िक प्ले करें, बहुत अच्छा साउंड देगा। और नॉइस बिल्कुल भी नहीं है साउंड में ना। ये कमाल जो है वो ईगल आई ट्यूटर का है और इसके जो ये वूफर लगे हुए हैं ये भी बहुत अच्छी क्वालिटी के लगे हुए हैं। साउंड बहुत अच्छा क्रिएट कर रहे हैं। ये साउंड के हिसाब से बहुत परफेक्ट है। 19,000 रुपीज़ में वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच।